सबको गुड मॉर्निंग, राधे राधे। वीडियो शूट कर रही हूँ। यहाँ गाँव में इतना पानी पड़ रहा है, इतना परेशान है ना, पानी पानी का मन नहीं कर रहा है। हम देख सकते हैं और जितने भी यूट्यूब फैमिली सब देख सकते हो। 5 बजे से पानी स्टार्ट हुआ है, बंद नहीं हो रहा है। अगर कहीं बाहर भी जाए तो कहीं बाहर नहीं जा सकते पानी के चक्कर में। तो आप कमेंट करके बताइए कि आपके गांव में, शहर में कितना पानी पड़ रहा है। आप कमेंट करके बताइए। बहुत पानी लग रहा है यहाँ पर गांव में, हमारे में बहुत ज़्यादा। बाहर वीडियो भी बना सकते हैं। हवा के साथ में बहुत ज़्यादा तगड़ा पानी आ रहा है। तो आप हमारी वीडियो में रखें तो आप लाइक सब्सक्राइब करें। थैंक यू।